आज है लोहड़ी और लोहड़ी पे शहनाज ने क्या किया है खास, क्या आई है खबर, आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले वीडियो लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाली अपडेट्स आप तक कोई मिस ना हो। तो दोस्तों, शहनाज लोहड़ी की विशेष देती हैं अपने फैंस को विद क्यूट पिक्चर्स। अपने क्यूट पिक्चर्स के साथ शहनाज गिल ने लोहड़ी की विशेष दी और देख सकते हैं शहनाज गिल बहुत प्यारी दिख रही थी, बहुत ही सिंपल अवतार में नजर आई। और शहनाज गिल उसके बाद कहाँ पहुँचती हैं, आपको बता दें, शहनाज और शहबाज पहुंचते हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी और जैकी सर से मिलने। जी हाँ, जैकी श्रॉफ और नवाज से शहनाज मिलती हैं और यहाँ पे बहुत ही ब्यूटीफुल एक पिक्चर उन्होंने शेयर किया है, जिसके दौरान शहनाज ने बताया है कि बहुत ही टैलेंटेड पीपल से मिलकर उन्हें बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे उन्होंने नवाज और जैकी को टैग किया। इस तरीके से शहनाज गिल का मीटअप देखने को मिलता है। शहनाज गिल की फ्रेंड्स लिस्ट बढ़ती जा रही है इंडस्ट्री में और ये बहुत ज़रूरी भी है इंडस्ट्री में बने रहने के लिए।